क्या आपको रात को खराटे करने की आदत है? अगर हाँ, तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, स्पेशली अगर आपकी एज 45 से 50 के नीचे है। स्नोरिंग की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, सफ़र फ्रॉम स्लीप एपनिया, फिर वो धीरे धीरे बढ़ गया, जो कि बहुत डेंजरस है। अपना डायग्नोसिस करवाया। उनके डायग्नोसिस में ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया आया, जो कि एक स्लीप डिसऑर्डर है। इसके अंदर क्या होता है, आपकी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट नैरो हो जाती है और रात को ऑक्सीजन लेवल्स बॉडी में ड्रॉप डाउन हो जाता है और उसकी वजह से मॉर्निंग हेडेक्स, ओरिएंटेशन लॉस, हाई ब्लड प्रेशर, आपको डायबिटीज़ और हार्ट डिसीज जैसी बीमारियां हो सकती है। तो प्लीज़ अपना एक स्लीप स्टडी करवाइए, जिसके अंदर रूल आउट कीजिए अगर आपको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है तो आप एक अप्लायंस बनवा सकते हो जो कि आपका डेंटिस्ट बनाएगा। अगर नहीं पहन सकते हो तो एक CPAP थेरेपी है जो आप करवा सकते हो। प्लीज़ इसका चेकअप कराओ एंड स्टे हेल्दी।